अगर आपको ये रेसिपी पता होती तो आपके बहुत सारे पैसे और साथ ही साथ आपकी हेल्थ, जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वो भी बच जाती। ये जो फूड है उसका नाम है सुपर फूड मुनगा। ये जो मोरिंगा है वो हमारे प्रिय नरेंद्र मोदी को भी पसंद है और हम सब भारतीय जन को भी पसंद है, क्योंकि हमें इसकी न्यूट्रिशन वैल्यू और साथ ही साथ इसका टेस्ट पता है। आज हम लोग बना रहे हैं मुनगे की कढ़ी। मुनगे की कढ़ी बनाने के लिए सबसे पहले आपको मुनगा लेना है, उसको बड़ी तरीके से आपको छील लेना है। मोटे मुनगा होना चाहिए, पतले मुनगा होंगे तो अच्छे तरीके से वो नहीं छीलेगा तो उसका पूरा पार्ट निकल आएगा। उसको छील के बड़े तरीके से इस फॉर्म के अंदर कट करके, उसके बाद जैसे ही वो आप इतना कर लो, उसके बाद आपको आपकी लोहे की कढ़ाई चढ़ानी है। लोहे की कढ़ाई इसलिए चढ़ानी ताकि उससे एक स्मोकी सा और एक मस्त सा टेस्ट आए, है ना। उसके बाद उसके अंदर राई डालना है आपको, मिर्च डालना है और करी पत्ता का एक बड़े तरीके से मतलब छौका मार लेना है। तो इतना करने के बाद जैसे ही आप इतना करेंगे, उसके बाद आपको उसके अंदर मुनगा डाल के थोड़ी देर उसको चला लेना है और कुछ इस फॉर्म के अंदर उसको ला लेना है। इस फॉर्म के अंदर जैसे ही आप ला ले, उसके बाद थोड़ा सा और मुनगे को पका के आपको उसके अंदर डाल देना है आपका माठा। माठा डालने के बाद थोड़ी देर और उसको पकाना है, लगभग 4 से 5 मिनट के बाद आपका वो जो मुनगे की कढ़ी है वो थोड़ी सी गाढ़ी हो जाए तभी वो तैयार हो जाएगी। जैसे कि यहाँ पास आप देख सकते हैं कितने अच्छी लग रही है हमारी मुनगे की कढ़ी ऊपर से। और साथ ही साथ गाइस, लास्ट में जब आपको लगे कि आपकी कढ़ी रेडी हो चुकी है, तो आप एक बढ़िया तरीके से आपका मिर्च का, राई का और साथ ही साथ करी पत्ता का, जो हम लोगों ने उतनी टाइम छौका लगाया था, छौका मतलब समथिंग सौते किया था, उसको आप एक बार तड़का मार लीजिएगा। और यहाँ पास हमारी मुनगे की कढ़ी रेडी हो चुकी है, आप देख ही सकते हैं। टिल देन थैंक यू गाइस फॉर वॉचिंग अस।